Hello everyone, good morning to all. This is Sunita Yadav, your science teacher. In today's class, we discuss chapter number 6 in your NCERT book. The chapter name of this chapter is Physical and Chemical Change. In previous classes, we understand about the what is physical change and what is chemical change. In today's class, we discuss some example of a chemical change. In previous class, we understand two examples, 6.5 and 6.6 activity. We understand about the chemical change. First, we discuss here ki when iron react with the moisture and water, it make a rust, okay? Ferrous oxide. Okay, ferrous react with water and convert into a ferrous oxide. That process is called the rusting of iron. And this is make of ferrous oxide is a rust, and rust and iron are both are the different thing. Whenever rust is formed, it doesn't reversible reaction. It is a irreversible reaction. All chemical changes are irreversible reaction. Then after we discuss about the magnesium ribbon, and when we fired this, the magnesium react with the oxygen and make a magnesium oxide. Magnesium react with oxygen and make a magnesium oxide. Then after we added some small amount of water and make a aqueous solution, okay? And then we this aqueous solution test with a litmus paper, we observe that the red litmus paper turn into a blue litmus paper, okay? So what we answered, what we observe, red litmus paper turn into a blue, that means to magnesium hydroxide and magnesium react with water make a basic solution. Make a basic solution, okay? Then what reaction happen? Magnesium oxide means MgO, water means H2O, and make a magnesium hydroxide. That is a basic, okay? It is a basic solution, okay? Magnesium hydroxide is an example of basic. Now, in today's topic, we started a new point as activity 6.7. To be demonstrated by the teacher, dissolve about a teaspoonful of copper sulfate solution. देखिए कॉपर सल्फेट जो है वो एक पाउडरी फॉर्म में आता है, जैसे सॉल्ट होता है ना, जस्ट लाइक दैट, वैसे ही पाउडरी फॉर्म में कॉपर सल्फेट होता है. जैसे ही हम उस कॉपर सल्फेट को वाटर में मिक्स करते हैं, देन इट क्रिएट अ ब्लू कलर. कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन को जैसे ही हमने वाटर में मिक्स किया, देन जो सॉल्यूशन बनेगा इट इज ब्लू इन कलर. वो कैसा कलर होगा? ब्लू कलर का होगा, ओके? देन भी आया हम उस जो बीकर है जिसके अंदर कॉपर सल्फेट को मिक्स किया है ना, उसी बीकर के अंदर हम एक आयरन ब्लेड, आप वेल नोन होंगे इस आयरन ब्लेड से, पापा शेविंग में या घर में आप किसी और चीज में भी काम में लेते होंगे. तो ये जो आयरन, आप आयरन नेल भी ले सकते हो आयरन ब्लेड की जगह पर, उसको कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में आप प्लेस कर देंगे, ओके? देन आफ्टर सम टाइम यू ऑब्जर्व दैट कि ऑल ब्लू ब्लू कलर टर्न इनटू अ ग्रीन कलर और सम reddish brown deposition on the deposited on the iron blade, okay? So now we discuss here, to be demonstrated by the teacher, dissolve about a teaspoonful copper sulfate. Copper sulfate ka common name kya beta? Neela thutha ya blue vitriol, theek hai? To do word hai iske liye, apan copper sulfate bol sakte hai, blue vitriol bol sakte hai, neela thutha word use kar sakte hai, okay? In about half a cup of water in a glass tumbler or a beaker, hum half cup water lenge, then isko mix karenge. Add a few drop of डायल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड. इसी के अंदर हम सम ड्रॉप्स वी ऐड डायल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड के. यू शुड गेट अ ब्लू कलर्ड सॉल्यूशन. हमें कैसा सॉल्यूशन मिलता है? ब्लू कलर्ड सॉल्यूशन मिलता है लाइक दिस. नाउ सेव अ स्मॉल सैंपल ऑफ द सॉल्यूशन टेस्ट ट्यूब फॉर अ स्मॉल ग्लास बॉटल. ड्रॉप अ नेल. अब इसी सॉल्यूशन के अंदर हम एक नेल को या शेविंग ब्लेड into the remaining solution. अब इस remaining solution को comparison के लिए एक जगह पर रखा है हमने, ताकि हम पहले का copper sulfate solution and बाद का जो iron sulfate solution है उनका comparison कर सके, okay? तो जो remaining water उसमें हमने क्या किया, iron nail या iron blade को drop कर दिया. Done. Wait for the half an hour or so. Half an hour हम उसका wait कर लेंगे. Observe the color of the solution. Compare it with the color of the sample solution saved separately. आपने जो पहले जो सॉल्यूशन लिया था उससे उसका कंपैरिजन कीजिए. व्हाट यू ऑब्जर्व द कलर ऑफ द सॉल्यूशन फ्रॉम ब्लू टू ग्रीन. जो कलर है सॉल्यूशन का इट टर्न इनटू ब्लू टू ग्रीन, ओके? व्हाई इट इज ग्रीन? बिकॉज आयरन सल्फेट कलर इज ग्रीन और कॉपर सल्फेट कलर इज ब्लू, ओके?
The so color of the solution blue to green is due to the formation of iron sulfate, a new substance. The brown deposit on the iron nail is copper. The brown deposit on the iron nail is copper, another new substance. We can write the reaction as copper sulfate solution blue and iron sulfate solution as green plus copper brown deposit. उसके ऊपर जो brown deposit हम देख रहे हैं ना, ब्लेड के ऊपर जो brown color का deposition हुआ है, that is copper. ओके, तो जो कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन था उसमें जैसे हमने आयरन को ऐड किया, तो आयरन जो है सल्फेट सॉल्यूशन के साथ में रिएक्ट करता है, देन मेक अ आयरन सल्फेट सॉल्यूशन. ओके, एंड कॉपर जो एक्स्ट्रा रह गया वो उस डिपोजिशन हो गया किस पे, आयरन ब्लेड पे. ओके, व्हाट हैपन टू द लाइम वाटर. लाइम वाटर में क्या हैपन होता है, लाइम वाटर मीन्स द चेंज इन द टेस्ट ट्यूब इज एंड फॉलोस. एक सेकेंड, आप फर्स्ट वीडियो देखिए, इसको आप इजीली विजिबल होगा. एक सेकंड. ओके क्लास, यू सॉ दिस वीडियो. आई थिंक यू ऑल आर अंडरस्टैंड वेरी वेल हाउ दिस रिएक्शंस हैपन. ओके, अ न्यू रिएक्शन इज हियर. फर्स्ट वन इज द चेंज इन द टेस्ट ट्यूब इज अ फ्लो. जो आपने जस्ट अभी वीडियो में एक एग्जांपल देखा, कौन सा, विनेगर एंड बेकिंग सोडा का. ठीक है, विनेगर हैव अ एसिटिक एसिड, व्हिच हैव अ एसिटिक एसिड. ओके, इन एसिटिक एसिड को अगर हम लिटमस पेपर पर ट्राई करेंगे तो एसिड्स क्या करते हैं, दे टर्न ब्लू लिटमस पेपर टू विच कलर, रेड कलर. ठीक है, ब्लू लिटमस पेपर टर्न इन टू अ रेड कलर, दैट इंडिकेट दैट इज अ एसिडिक. तो जैसे ही हम विनेगर को लिटमस पेपर पे चेक करते हैं तो हम देखते हैं कि ब्लू लिटमस पेपर रेड हो जाता है और रेड लिटमस पेपर तो रेड हो गए, दोनों पर चेक किया था हमने. ओके, नेक्स्ट देन वी एडेड सम बेसिक सोडा. अब हम बेसिक सोडा कुछ ऐड करते हैं एसिटिक एसिड के अंदर, देन दे न्यूट्रलाइज. आपने चैप्टर नंबर 4 में जिसमें एसिड बेस एंड सॉल्ट था उसमें एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन थी. व्हाट इज दिस, even acid and base react with each other and they both are दोनों का जो reactivity है उसको क्या कर देते हैं, balance कर देते हैं. ठीक है, दोनों की जो जैसे acid की acidic quality है, basic की basic quality है, दोनों एक दूसरे की properties को neutralize कर देते हैं. That process is called a न्यूट्रलाइजेशन. सो हेयर इज बेसिक बेकिंग सोडा इज अ एग्जाम्पल ऑफ अ बेस और विनेगर एग्जाम्पल ऑफ अ एसिड. Both react each other and make carbon dioxide and other substances. After that, जब vinegar acetic acid यानी vinegar को और baking soda के mixture को हम जब litmus paper पे check करते हैं, what we observe, देखिए खाली vinegar को check किया, then blue litmus paper turn into a red. After baking soda we mix it very well, then after we check the with the litmus paper, we check no change is there. Red litmus paper is red and blue litmus paper is blue. Doesn't change change we don't observe there here. So that means both acetic acid and baking soda neutralize their effect. दोनों ने एक दूसरे के effect को क्या कर दिया, neutralize कर दिया. This type of reaction is called a neutralization reaction. Okay. Now we move to a next point is take a test tube. सेम टेस्ट ट्यूब विनेगर प्लस बेकिंग सोडा जो हमने ऊपर प्रैक्टिकल किया था, जो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो गया था वो, तो विनेगर प्लस बेकिंग सोडा. यहाँ पर मैंने आपको इस रिएक्शन में क्या बताया, क्या फॉर्म हुआ है बेटा, कार्बन डाइऑक्साइड फॉर्म हुआ है. एक आपको ध्यान होगा, मैंने एक कभी पहले जैसे एक बच्चे ने बात की थी कि वही ना वो ग्रीन लाइट शो करता है, तो ग्रीन लाइट किस लिए, फॉस्फोरस होता है उसके अंदर, है ना. सेम वैसे ही अगर कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज हुई है तो इसको हम कैसे प्रूव करेंगे कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज हुई है. ओके, तो जैसे ही हम विनेगर और बेकिंग सोडा को मिक्स करते हैं तो यहाँ से एक ट्यूब को अदर टेस्ट ट्यूब में डालते हैं. सेकेंड टेस्ट ट्यूब के अंदर क्या है, लाइम वाटर है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड. चूने के पानी को चूने को पानी में मिक्स कर दोगे, ठीक है, तो क्या बन जाएगा, लाइम वाटर बन जाएगा. यानी कि कैल्शियम को आप वाटर में मिक्स करेंगे तो कैल्शियम कार्बोनेट में चेंज हो जाता है. तो यहाँ पर हम लाइम वाटर ले लेते हैं, देन विनेगर और बेकिंग सोडा को जैसे ही मिक्स करते हैं, हमने रिएक्शन में क्या रीड किया, कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज हुई. हाउ वी आइडेंटिफाई दिस इज अ कार्बन डाइऑक्साइड गैस, तो यहाँ से वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस इवेपोरेट होकर ट्यूब के थ्रू
लाइम वाटर के अंदर ट्रांसफर होती है, ठीक है। और व्हेन कार्बन डाइऑक्साइड पास थ्रू द लाइम वाटर, जैसे ही लाइम वाटर के अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड पास होती है, देन इट कन्वर्ट इनटू अ कैल्शियम कार्बोनेट इज फॉर्म्ड। और ये जो है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है कैल्शियम कार्बोनेट में चेंज हो जाता है, दैट्स व्हाई व्हिच मेक द लाइम वाटर मिल्की। जो लाइम वाटर का कलर कैसा कर देती है बेटा, मिल्की कलर, बिल्कुल दूध जैसा कलर कर देंगे, ओके। तो नेक्स्ट वन इज टर्निंग ऑफ द लाइम वाटर इनटू मिल्की इज स्टैंडर्ड टेस्ट ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड। अगर लाइम वाटर का कलर मिल्की हो गया, दैट मीन्स जो भी रिएक्शन हुई है उसमें जो गैस रिलीज हो रही है वो कौन सी गैस है बेटा, कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, ओके। यू विल यूज इट चैप्टर 10 टू शो दैट देयर वी ब्रीथ आउट इट्स रिच इन कार्बन डाइऑक्साइड। आपका जो चैप्टर 10 है रेस्पिरेशन के रिगार्डिंग है कि हम कौन सी गैस को बाहर एक्सहेल करते हैं, तो वहां पर भी हम इस प्रैक्टिकल को वापस करके देखेंगे कि जो एक्सहेल करते हैं वो लाइम वाटर को क्या कर देती है, मिल्की कलर कर देती है। तो उससे प्रूव होता है कि जो हम एक्सहेल करते हैं जो गैस को, वो कौन सी गैस होती है बेटा, कार्बन डाइऑक्साइड होती है, ओके। इन एक्टिविटी 6.6, 6.7 एंड 6.8 वी सॉ दैट इन ईच चेंज वन और मोर न्यू सब्सटेंसेस, हर चेंज में एक नया सब्सटेंस बन रहा है, जैसे विनेगर एंड बेकिंग सोडा के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो रही है, दूसरे सब्सटेंस रिलीज हो रहे हैं, न्यू सब्सटेंस है। जो आयरन नेल में हमने देखा तो उसमें फेरस ऑक्साइड, फेरस सल्फेट जो है न्यू सब्सटेंस हो गया। तो इन सब में हमने देखा कि कुछ ना कुछ न्यू सब्सटेंस जरूर फॉर्म हो रहा है 6.7 से 6.6, 6.7 एंड 6.8, ओके। और व्हेन मैग्नीशियम वॉज बर्न इन एयर, जो मैग्नीशियम था बर्न हो रहा था एयर में, वहां पर मैग्नीशियम ऑक्साइड था। द रिएक्शन ऑफ कॉपर सल्फेट विद आयरन, कॉपर सल्फेट जब आयरन के साथ में रिएक्ट करता है तो इट फॉर्म अ फेरस सल्फेट। तो फेरस सल्फेट इज अ न्यू सब्सटेंस, फेरस सल्फेट इज अ न्यू सब्सटेंस, बोथ ऑफ दीज आर अ न्यू सब्सटेंस। कॉपर वॉज डिपोजिटेड, और जो कॉपर है वो डिपोजिट हो गया था किस पे, आयरन नेल पे या शेविंग ब्लेड, जो भी अपन ने उस प्रैक्टिकल में लेते हैं। नेक्स्ट 6.8 एक्टिविटी में हमने देखा विनेगर रिएक्ट विद अ बेकिंग सोडा एंड प्रोड्यूस कार्बन डाइऑक्साइड और विच टर्न लाइम वाटर इनटू अ मिल्की कलर। ठीक है, आपके चैप्टर एंड में क्वेश्चन भी है कि हाउ वी टेस्ट कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस ही रिलीज हुई है, तो ये आपको पूरा कार्बन डाइऑक्साइड गैस को हम लाइम वाटर में क्या करेंगे, एक सेकेंड पास करेंगे, देन इट टर्न इनटू अ मिल्की कलर, ओके। नाउ हियर इज व्हाट इज केमिकल चेंज, अ चेंज in which one or more new substance are formed is called a chemical change. एक ऐसा change जिसके अंदर one or more substance form होता है, that is called a chemical change. A chemical change is also called a chemical reaction. So chemical change हमेशा क्या होता है, chemical reaction, जिसे हम बताते हैं ना Mg plus O क्या बना, MgO, है ना। कार्बन डाइऑक्साइड CaOH2 के साथ रिएक्ट करेगा, क्या बनाया, यहाँ पे देखो कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3+H2O, आर द केमिकल रिएक्शंस। केमिकल चेंजेस आर वेरी इंपॉर्टेंट इन आवर लाइफ, केमिकल चेंज बहुत इंपॉर्टेंट है हमारी लाइफ के लिए। ऑल न्यू सब्सटेंसेस आर फॉर्म्ड एज अ रिजल्ट ऑफ केमिकल चेंज, जितने भी न्यू सब्सटेंस फॉर्म होते हैं एज अ रिजल्ट ऑफ केमिकल चेंज। फॉर एग्जाम्पल डाइजेशन ऑफ फूड इन आवर बॉडी, राइपनिंग ऑफ फ्रूट्स, fermentation of grapes etc. happen due to a series of chemical changes. हमारे पास बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जिनमें आप कह सकते हैं कि यहाँ पर भी केमिकल चेंज है, यहाँ पर केमिकल चेंज है, यहाँ पर केमिकल चेंज है, lot of examples are there. A medicine is the end product of chain of chemical reaction. जो medicine हम लेते हैं वो भी एक बहुत सारी लंबी chain है chemical reactions की, तब जाकर वो medicine बनती है. Useful new materials such as plastics and detergents are produced by the chemical reaction. Indeed, every new material is discovered by studying a chemical change. We have seen one or more new substances are produced in a chemical change. In addition to new product, the following may accompany the change. अब हम कौन सी चीजों से identify करें कि particular इस change के अंदर chemical change है, okay? तो कुछ chemical changes के अंदर क्या होगा, heat produce होगी. Some chemical change change produce a light and other ultraviolet reactions may be observed. Next up, chemical reaction may be produce sound. A change in smell may take place for a new smell may be give off. A smell change हो सकती है, sound produce हो सकती है, heat and light produce हो सकती है, absorb हो सकती है. A color change may be take place, जैसे हुआ था ना copper sulfate solution था,
ब्लू इन कलर, देन पैरासल्फेट सॉल्यूशन हो गया तो ग्रीन इन कलर, तो कलर चेंज हो सकता है। एक गैस में भी फॉर्म, कोई एक गैस फॉर्म हो सकती है, जैसे हमने विनेगर एंड बेकिंग सोडा की रिएक्शन कराई, देन देन क्रिएट अ कार्बन, रिलीज अ कार्बन डाइऑक्साइड गैस, तो एक गैस में भी फॉर्म। Let us look at some example. You saw that burning of magnesium ribbon is a chemical change. Burning of magnesium ribbon है वो chemical change है. Burning of coal chemical change. Wood or leaves is also called a chemical change. In fact, burning of any substance is chemical change. Burning is always accompanied by the production of heat. जो burning process होता है उसमें भी क्या होता है, बहुत सारी heat product होती है, okay? समटाइम्स इतनी हीट प्रोड्यूस हो जाती है कि एक्सप्लोजन ऑफ अ फायर वर्क इज अ केमिकल चेंज, पर हीट प्रोड्यूस करने के इसी सिस्टम से क्या चीज हो जाती है, कई बार एक्सप्लोजन वाले चीजें होंगे और उसी को हम फायर वर्क में या क्रैकर्स में यूज करते हैं। वी नो दैट सच एन एक्सप्लोजन प्रोड्यूस है, जो एक्सप्लोजर मटीरियल्स होते हैं या रिएक्शन होती है उनमें हीट भी, जैसे क्रैकर्स में हीट प्रोड्यूस होती है, विद लाइट प्रोड्यूस होती है, साउंड प्रोड्यूस होता है, एंड अनप्लीजेंट गैसेज दैट पॉल्यूट द एटमोसफेयर, अनप्लीजेंट गैसेज भी प्रोड्यूस होती है, किस चीज में एनवायरमेंट को पॉल्यूट कर देती है। दैट्स व्हाई यू आर एडवाइज नॉट टू प्ले विद अ फायरवर्क, आपको बार बार एडवाइस किया जाता है कि दिवाली का टाइम हो, न्यू ईयर का टाइम हो, आपको फायर क्रैकर्स या फायरवर्क से नहीं प्ले करना चाहिए। नेक्स्ट है, व्हेन फूड गेट स्पॉइल, जो खाना है हमारा वो स्पॉइल होता जा रहा है, ठीक है, इट प्रोड्यूसेस अ फॉल स्मेल, जैसे जैसे खाना खराब होता है उसमें कुछ केमिकल रिएक्शंस होती रहती हैं और खाना जब खराब हो जाता है तो उसमें एक बैड स्मेल आनी स्टार्ट हो जाती है। शैल वी कॉल दिस चेंज इज अ केमिकल चेंज, इसीलिए हम इस चेंज को क्या बोल सकते हैं, केमिकल चेंज बोल सकते हैं। यू मस्ट हैव नोटिस द स्लाइस ऑफ एन एप्पल एक्वायर अ ब्राउन कलर, आप एक एप्पल को कट कर कीजिए या ब्रिंजल को कट करके देखिए, उसको पहले तो कट करेंगे तो व्हाइटिश या क्रिमिश लेयर आपको इजिली दिखाई देगी, ओके, और जब आप उसको 5 to 10 मिनट आप लीव कर दीजिए तो उसका कलर ब्राउन लेयर डिकम्पोज होना स्टार्ट हो जाएगी, है ना। तो इट इज नॉट कंज्यूम इमिडिएटली, इफ यू हैव नॉट सीन चेंज इन कलर कट अ फ्रेश स्लाइस ऑफ अ एप्पल, कीप इट अवे फॉर सम टाइम, रिपीट द सेम एक्टिविटी स्लाइस ऑफ पोटेटो और ब्रिंजल, द चेंज ऑफ कलर इन दीज ड्यू टू अ फॉर्मेशन ऑफ न्यू सब्सटेंसेस, सिर्फ उसी का न्यू फॉर्मेशन न्यू चीजें बन जाती है उसी के कारण उनका कलर चेंज होता है। आर नॉट दीज चेंजेस आर केमिकल चेंज, ये सब चेंजेस कैसे है बेटा, केमिकल चेंजेस है। ये सब एग्जाम्पल दिए आपको इन 5 ऑब्जेक्ट से कि भाई जो भी केमिकल चेंज होगा, इट प्रोड्यूस अ हीट, इट प्रोड्यूस अ लाइट, इट प्रोड्यूस अ रेडिएशन, ओके, और मे बी सम केमिकल, ऐसा नहीं है सब चीजें एक साथ ही होती हैं, किसी के अंदर कलर चेंज हो जाता है, किसी में गैस फॉर्म हो जाएगी, किसी में साउंड प्रोड्यूस होगा, किसी में हीट या लाइट जो है वो प्रोड्यूस होना स्टार्ट हो जाएगी, ओके ओके क्लास। सो न्यू पॉइंट is resting of iron, we discuss in a next class, okay?